तो हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है बढ़िया होंगे। तो पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया कि अगर किसी इक्वेशन के रूट दिए गए हों तो उससे हम इक्वेशन कैसे निकालते हैं। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि नेचर ऑफ द रूट्स। अगर इक्वेशन दी गई है आपको तो कैसे पता करेंगे कि वो जो इसके रूट्स आएंगे वो वास्तविक होंगे या फिर काल्पनिक होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो मान लीजिए आपको एक इक्वेशन दी गई है ए एक्स स्क्वायर बी प्लस बी एक्स प्लस सी इक्वल टू 0। ये आपको इक्वेशन दी गई है। इसके हमें बताने के रूट इमेजिनरी होंगे या फिर रियल होंगे। तो उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना होता है, इनका डिस्क्रिमिनेंट निकालना होता है। क्या निकालना होता है? डिस्क्रिमिनेंट। जिसे बोलते हैं विविक्त कर। डिस्क्रिमिनेंट निकालना होता है और जिसे हम डी से डिनोट करते हैं। ठीक है, इसे हम डी से डिनोट करते हैं। तो होता क्या, विविक्त कर निकालते कैसे हैं उसके बारे में आपको बताता हूँ। तो विविक्त कर का फॉर्मूला होता है कि डी इक्वल टू बी स्क्वायर माइनस 4ac। इसे बोलते हैं डिस्क्रिमिनेंट। अगर आपको कोई क्वाड्रेटिक दी गई है, उसके रूट्स पता करने के, उसके रूट्स इमेजिनरी होंगे या फिर रियल होंगे, तो उसके लिए पहले आपको डिस्क्रिमिनेंट निकालना पड़ता है। तो डिस्क्रिमिनेंट निकालने के बाद अगर उसका जो डी जो आया आपका बी स्क्वायर माइनस 4ac, अगर ये इक्वल टू 0 आ रहा है, अगर ये आपका 0 आ रहा है तो हम बोलेंगे कि जो उसके रूट्स होंगे, रूट्स आर रियल एंड सेम। अगर d बराबर 0 आया है तो हम बोलेंगे रूट्स उसके रियल और सेम होंगे, यानी वास्तविक और एक जैसे होंगे। अगर d बराबर डी बी स्क्वायर माइनस 4ac, अगर ये 0 से बड़ा आ रहा है यानी पॉजिटिव आ रहा है, तब बोलेंगे हम कि रूट्स आर रियल, वास्तविक होंगे, सिर्फ सेम नहीं हो सकते वो। अगर जो डिस्क्रिमिनेंट है वो 0 से छोटा आ रहा है यानी माइनस में आ रहा है, तो हम बोलेंगे रूट्स आर इमेजिनरी, यानी जो मूल होंगे उसके वो वास्तविक नहीं होंगे। अगर d बराबर 0 आ रहा है तो रूट्स रियल एंड सेम होंगे। अगर d इज ग्रेटर देन 0 आ रहा है तो रूट्स आर रियल होंगे। अगर d इज लेस देन 0 आ रहा है तो रूट्स इमेजिनरी होंगे, यानी काल्पनिक होंगे। तो चलिए एक एग्जांपल लेते हैं और उससे समझते हैं कि कैसे निकालते हैं हम, और उसके निकाल के आपको दिखाते हैं कि रूट्स जो आएंगे वो इमेजिनरी आएंगे या फिर रियल आएंगे। तो एक एग्जांपल लेता हूं मैं, कोई भी एग्जांपल ले लेता हूं। जैसे कि एक एग्जांपल मैं यहाँ पे ले रहा हूं, मान लो ये लिया मैंने एग्जांपल एक्स स्क्वायर 6x प्लस 8 इक्वल टू 0। ये आपको एक क्वाड्रेटिक दी गई है। देखो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, यहाँ पे 2 घात का है इसलिए क्वाड्रेटिक है, और यहाँ पे इक्वल टू लगा है इसलिए इक्वेशन है। ये इक्वेशन आपको दी गई है, तो अब इसके पता करने हैं आपको कि जो रूट्स आएंगे इसके वो इमेजिनरी आएंगे या फिर रियल आएंगे। तो उसके लिए सब मैंने आपको बताया, सबसे पहले आपको डिस्क्रिमिनेंट निकालना पड़ता है। तो निकालेंगे हम यहाँ पे। देखो उससे पहले आप यहाँ पे देखिए a बराबर आपको क्या दिया गया, a बराबर 1 है। इसे कंपेयर करेंगे। देखो जो जनरल इक्वेशन होती है क्वाड्रेटिक की, उससे कंपेयर कर रहे हैं हम। तो यहाँ पे a बराबर आपको क्या दिया गया, 1 दिया गया, और यहाँ पे जो b बराबर है वो क्या है, जो b बराबर है वो है 6, और c बराबर क्या दिया गया है, वो 8 दिया गया। अब डिस्क्रिमिनेंट निकालेंगे। डिस्क्रिमिनेंट क्या आएगा, देखो बी स्क्वायर माइनस 4ac होता है, तो क्या आ जाएगा, b की जगह 6 का स्क्वायर माइनस 4 इंटू ए क्या है 1 इंटू सी क्या है 8। तो 6 का स्क्वायर होता है 36 माइनस 4 8 32। तो यहाँ पे डिस्क्रिमिनेंट आपका आ गया 4। देखिए ये पॉजिटिव आया है। जो डिस्क्रिमिनेंट आया है ना आपका, वो 0 से बड़ा आया है। यहाँ पे जो डिस्क्रिमिनेंट आया है
वो 0 से बड़ा आया है, यानी जो इसके रूट्स आएंगे, रूट्स जो आएंगे इसके वो क्या होंगे, यानी इसलिए जो रूट्स आर रियल, जो रूट्स आएंगे इसके वो रियल रूट्स होंगे। अगर आप रूट्स निकाल के ट्राई करना चाहते हैं कि इसके जो रूट्स आएंगे वो रियल होंगे या फिर इमेजिनरी, तो आप ट्राई कर सकते हैं। चलिए मैं आपको करके भी दिखा देता हूँ कि इसके रूट्स निकाल के आपको दिखाता हूँ कि कैसे आते हैं इसके रूट्स। तो मैं इसके आपको रूट्स निकाल के दिखाता हूँ। इक्वेशन दी गई आपको x² प्लस 6x प्लस 8 इक्वल टू 0, ये इक्वेशन दी गई। तो इसके रूट्स निकालता हूँ मैं यहाँ से। यहाँ पे आपको क्या करना है, 8 के ऐसे फैक्टर करने जिन्हें ऐड करने पे 6 आ जाए। तो वो क्या होते हैं, 4 इंटू 2 होता है। 4 इंटू 2 करेंगे तो क्या आ जाएगा, 4 इंटू 2 8 होता है। एंड उन्हें अगर ऐड कर रहे हैं हम, 4 प्लस 2 कर रहे हैं तो क्या आ रहा है, 6 आ रहा है। तो 4 प्लस 2x प्लस 8 इक्वल टू 0। तो ये x² प्लस 4x प्लस 2x प्लस 8 इक्वल टू 0। अब यहाँ पे देखो x कॉमन ले लेंगे तो x प्लस 4 बचा, यहाँ से प्लस का 2 कॉमन लेंगे तो क्या बचा, x प्लस 4 बचा इक्वल टू 0। अब यहाँ से दो फैक्टर्स के आगे x प्लस 4 x प्लस 2 इक्वल टू 0। तो यहाँ से एक x प्लस 4 इक्वल टू 0, यानी x इक्वल टू -4, और यहाँ से x माइनस 2 इक्वल टू 0, तो सॉरी x प्लस 2 इक्वल टू 0, तो x इक्वल टू -2। यहाँ पे देखिए दो रूट्स जो निकले हैं ना, ये दोनों रूट्स आपको दिख रहे होंगे, ये रियल हैं, ये रियल रूट्स निकल के आ गए। जो यहाँ से भी मैंने आपको बताया था कि रूट्स आर रियल, और रूट निकल के भी आ गए। तो कैसा लगा वीडियो कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।